नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर हरिहरनाथ त्रिवेदी अपने इस यूट्यूब चैनल में एक बार पुनः आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के साथ खांसी के लिए होम्योपैथिक औषधि बताने जा रहा हूं। जिन भी मित्रों की खांसी ठीक नहीं हो रही है उनके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूं। चर्चा शुरू करने से पहले आप सभी मित्रों से अनुरोध है कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इन दिनों कुछ ऐसी खांसी हो रही है जो कि ठीक होने का नाम ही नहीं ले रही है। इन परिस्थिति में हम क्या करें? कई प्रकार की दवाओं के सेवन के पश्चात भी खांसी ठीक नहीं हो रही है। ऐसी परिस्थिति में हमें सबसे पहले गर्म पानी का सेवन करना शुरू कर देना चाहिए। ठंडे पदार्थ जैसे आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक, इसका सेवन पूर्णतः बंद कर देना चाहिए। साथ ही साथ होम्योपैथिक के औषधि का जो मैं कॉम्बिनेशन बताने जा रहा हूं, इसका सेवन करें। आप देखेंगे 4 से 5 दिनों में आपकी खांसी समाप्त हो जाएगी। इस कॉम्बिनेशन की पहली औषधि है जस्टिसिया क्यू, दूसरी औषधि है स्पीडो अस्पर्मा क्यू एवं तीसरी औषधि है ऑसिमम सेंक्टम क्यू। इन तीनों औषधियों को आपको समान मात्रा में मिला लेना है। 30 बूंद आधे कप गुनगुने पानी के साथ आप दिन भर में 3 बार सेवन करें, लगातार 7 दिनों तक सेवन करें। आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपकी खांसी समाप्त हो जाएगी। एसबीएल कंपनी की एक बायोकेमिक औषधि आती है बायो कॉम्बिनेशन नंबर 6। इसकी 6 गोली सुबह, 6 गोली दोपहर एवं 6 गोली रात्रि में सेवन करें, हल्के गुनगुने पानी के साथ, लगातार 7 दिनों तक। अगर रात को सोने समय बहुत ज्यादा खांसी हो और लगातार खांसी होती रहे, ऐसी परिस्थिति में आप होम्योपैथिक की औषधि स्टैनम को 220 शक्ति में व्यवहार में लाएं। प्रत्येक 15 मिनट के अंतराल पे आप स्टैनम को जब तक तेज खांसी होती रहे 15-15 मिनट के अंतराल पे इस औषधि का सेवन करें 2 बूंद की मात्रा में। आप देखेंगे कि आपकी खांसी शांत हो जाएगी और आप अच्छे से रात्रि में सो पाएंगे। जब तक आपकी खांसी पूर्णतः ठीक ना हो जाए, ठंडे पदार्थों का सेवन एकदम ना करें। आप हमारे वीडियो पे नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें। आप सभी मित्रों से मैं पुनः कहना चाहता हूं कि होम्योपैथिक, आयुर्वेदिक या एलोपैथिक किसी भी प्रकार की औषधियों का सेवन करते समय योग्य चिकित्सक की निगरानी अवश्य रखें ताकि आपके लक्षणानुसार वे आपको दवा सजेस्ट कर सकें। आपको आज का हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर अवश्य बताइएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।